A scooter rider in Odisha has been issued a E-Challan for not wearing seatbelt. Sounds a little bit weird, but it is true. Such a goof-up has now left Abhishek Kar, the two-wheeler owner from Rajnagarpur, worried a lot. As per reports, the owner has been fined ₹1,000 for not wearing seatbelts. Recently, I received an SMS mentioning that my scooter has been issued a E-Challan for some violation. When I checked the details, I found that I have been fined ₹1,000 for not wearing seatbelt, informed Abhishek. After further verification of the E-Challan, Kar found that the picture that has been affixed is of another person. How can a person be fined for not wearing a seatbelt on a two-wheeler or for not wearing a helmet in car? Though huge money is spent on software, such issues are certainly concerning, said Kar. मोर 17 तारीख दिन मत गोटे सका व्हाट्सएप SMS आसला SMS जो आसला से SMS रे मुझे देखिली लिखाई कि मो स्कूटी रे चालान कटी जो मुझे डिटेल चालानटा देखिली से लिखाई कि मुझे सीट बेल्ट पिंधि नी आ स्कूटी रे चालान कटी जो पूरा चालानटा काढ़ी फोटो जो देखुची से फोटो गोटे लोकर फोटो लगी जहाँ मुझे चिन्ह भी ना फास्ट सेकेंड हूँ से मो स्कूटी रो फोटो कहीं चालान कहे भी ना तो मुझे इमिडिएटली सांगे सांगे कौन कली आरटीओ झारसुगुड़ा और एसपी झारसुगुड़ा इंटरनेट नंबर खोजी ईमेल करी कि मोर प्रॉब्लम है मत हेरासमेंट होची कारण आम चाकरी करूँ ना ये धंदार देखू कौटी कौन चालान कटला कौन ना आम फाइन भरीदे लोक कि गोटे रंग जिनस फाइन भरवाटा तो ठीक नुहे मुझे फेर भी लिखिली कि भाई आप 21 तारीख से मत रेस्पॉन्ड करेंगे ताहले ठीक अच्छे ना 22 तारीख दिन मुझे सम्मान जा भरीदेवी आ चालान जो कटी इंटरेस्टिंगली से कटी 10 तारीख दिन 10 फेब्रुआरी कटी तार 7 दिन पर आसी मत मेसेज आसी 7 दिन आप लिखुन से मेसेज लिखाई कौन विदिन 7 डेज चालान पेमेंट न कले कोर्ट फॉरवर्ड करदे आज्ञा आमर कौन समय अच्छे जाकि कोर्ट दौड़ी हो मोर कहबार अच्छे सिस्टम कहीं एमती प्रिवेंट करनी गोटे एरर को अटकाइवाई गोटे एत बड़ गवर्नमेंट तैयारी कर सफ्टवेयरटा से सफ्टवेयर लिमिटिंग फैक्टर कौन ना ना मोर मेल देला 18 तारीख दिन 5टा पाखापाखि कहले MVI बोलिकी मो फोन तो जानी MVI कि कौन सी कहले फोन रे MVI से एक्नॉलेज करले मो मेल टाकू आउ कहले कि आप मेल आसा आम देखुचु कौन हो पार कि एतमत आज्ञा किसी ना तेणु कौन रिजल्ट आसो न आसो से मुझे जानी ना किंतु गोटे गोटे हेरासमेंट आज कोर्ट फॉरवर्ड हम मुझे झारसुगुड़ा को जी 1000 टंका स्क्वाश करने जी मुझे झारसुगुड़ा मत जावास खर्च तो 500 टका मुझे 1000 टका 500 टका खर्च करी मैंने 1500 टका टोटाल लाइबिलिटी आ थरक स्क्वाश हम कि 5 थर दौड़ा पड़ो सी भी मत जाना ना जिते स्कूटी सिलेक्ट कराऊँ कि टू व्हीलर सिलेक्ट कराऊँ से ड्रप डाउन से देखा कथा जी एप्लिकेबल ताप फोर व्हीलर ड्रप डाउन से देखा तो फोर व्हीलर जी एप्लिकेबल आप हेवी व्हीकल वाला चार्जेस तो गोटे स्कूटी वाला को चार्ज करें। Following the incident, Kar approached the Jharsuguda MVI and senior officials of the Ministry of Road Transport and Highways, but he is yet to receive any communication from them. No doubt, human errors can happen, but the authorities should streamline all the issues on the software. The challan was issued on February 10th and I got information on February 17th. I have been asked to deposit the E-Challan amount within 7 days, Kar added. Bureau Report, Argus News.